Now let's see next example, how to displaying required patterns. Some we want to displaying some pattern like given formats. This is some monitor like that. We want to displaying star, three times star and four times star. As we seen here, there is no need of managing width specifier, because according to width specifier, spaces will be printed on the left, but in default case spaces also printed on the right. Therefore we can print this message with the help of width specifier or without using width specifier. If you want to managing this program in the form of width, how many width? 1, 2, 3, 4 maximum width kitna required is case mein 4. जब भी इस टाइप किसी भी टाइप के पैटर्न को डिस्प्ले करा हो, सबसे पहले इस केस में आइडेंटिफाई करें हाउ मेनी विड्थ आर रिक्वायर्ड. इन दैट केस विड्थ वैल्यू इज फिक्स्ड. वी कैन फिक्स्ड विड्थ वैल्यू एज 4 एवरी टाइम और देयर इज नो नीड ऑफ सप्लाइंग विड्थ वैल्यू. नेक्स्ट केस, हाउ मेनी स्टार्स आर रिक्वायर्ड. इन फर्स्ट केस नंबर ऑफ स्टार्स आर रिक्वायर्ड ओनली 1. इन सेकेंड केस नंबर ऑफ रिक्वायर्ड स्टार्स आर 2. इन थर्ड केस नंबर ऑफ स्टार्स आर रिक्वायर्ड इज 3. In line number 4, number of stars required is 4. In that case, according to printf, printf ke cases mein check kiya tha previous cases mein, normal syntax or normal behavior use karenge as a percent width. In place of width, we are using here star. In place of character vicar, we are also using as star. Then s like a slash n. We want to writing some general syntax. In that case, then first of all, first star will represent total width, second star will represent total number of printed characters like that. There are 4 lines. Total line kitne is case mein lines 4. First one, line 1, line 2, line 3, line 4. In line 1, what is the total width? 4. In line 2 also width value is 4. Line 3 also width value is 4. Line 4 width value is 4. As we seen, width value is fixed in all cases. Means different cases or different lines ke case mein different width required a same width as 4. Lekin star kis direction mein required? Left direction or right direction? Stars are required left direction, spaces are required on the right direction. Means we want to displaying that message and in the form of left justified form में display करने के लिए आप use क्या करोगे? Sign as minus. Sign कौन से use करोगे? Minus sign. Every time you want to display minus 4. In that case, in place of star, what is the width value? Your sign कौन से use करेंगे? Like a minus symbol. We can supply in that place value as 4. This is the fixed value. Or we can write directly -4. Next one, what is the value of number of character? Because first time number of characters kitne required? 1, next time 2, next time 3, next time 4. As we seen I value, jab aap I ko 1 se start karoge, every time increment karein, is case mein bhi I kab tak chalana? Up to 4. Means number of stars kiske equivalent to value of I. Every time jab I ka value 1 hai, then stars bhi kitne required hai is case mein? 1. Jab I ka value 2 hai, number of star bhi kitne required hai? 2. I ka value 3 hai, star bhi kitne required hai? 3. I ka value 4 hai, star bhi kitne required hai? Also 4. Therefore in that place or in place of second star, we can write value of I, then 4 times star. So finally iska output kya rahega? Code kya write karein iske liye? Void main some variable integer I. Loop I ka initialization kisse karana hai? From 1. Therefore we are writing I equals to 1. Is every time we are using same loop, nothing will be changed. Then loop kab tak chalana? Jab tak I ka value 4 se chota hai. Therefore we are writing I less than equals to 4 and I plus plus, because I ke sabhi values mein difference kitne ka? Exactly 1. If you want to write only one statement inside loop, there is no need of writing parenthesis. Then simply printf case karein like that. We are writing printf
देन परसेंट, इस केस में स्पेस राइट पोजिशन रिक्वायर्ड, इसलिए साइन यूज करोगे फ्लैग वैल्यू एस माइनस स्टार। विड्थ वैल्यू अगर फिक्स्ड है देन एक्स्ट्रा पैरामीटर स्टार के फॉर्म में सप्लाई करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली पास कर सकते हैं। इस केस में आ जाएगा 4 पॉइंट। एक नंबर ऑफ कैरेक्टर पिकर एवरी टाइम फ्रिक्वेंटली चेंज हो रहा है, इसलिए डायरेक्टली स्पेस पर स्ट्रिंग के अंदर डायरेक्टली आई पास करना पॉसिबल नहीं, इसलिए बिकॉज स्ट्रिंग के केस में आई कंसिडर होगा एज अ पार्ट ऑफ स्ट्रिंग नॉट अ वेरिएबल। वी वांट टू वैल्यू ऑफ आई, देयरफॉर वी आर यूजिंग एस्ट्रिक एस स्लैश एन। देन सबसे पहले स्टार के लिए पैरामीटर पास करेंगे एज अ आई, नेक्स्ट वन परसेंट एस के लिए पैरामीटर पास करेंगे एज अ मैक्सिमम स्टार्स, कितने रिक्वायर्ड इस पैटर्न के अंदर, मैक्सिमम 4 स्टार्स, देयरफॉर वी आर यूजिंग 4 टाइम स्टार। दिस इज द फाइनल कोड फॉर डिस्प्लेइंग दैट काइंड ऑफ पैटर्न्स। हाउ टू डिस्प्ले दिस पैटर्न, लेट्स सी एग्जीक्यूटिंग दिस एग्जांपल। इन दैट केस सम मॉनिटर विंडो पोजीशन वैल्यू एस 1 2 3 4 5 एंड सो ऑन। फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर डिक्लेयरिंग सम वेरिएबल एस आई, वी आर डिक्लेयरिंग वेरिएबल एस आई, व्हाट इज द इनिशियल वैल्यू ऑफ आई इज गार्बेज। नेक्स्ट वन एज वी सीन इन प्रीवियस केस, सबसे पहले लूप के केस में चांस किसको मिलेगा, इनिशियलाइजेशन सेशन मींस दैट वन। इस पार्ट के अकॉर्डिंग आई में क्या आसान हो रहा है, आई वैल्यू बिकम्स 1। आफ्टर दैट लूप के केसेस में जनरल सिंटेक्स क्या है, लूप फॉर लूप इनिशियलाइजेशन देन कंडीशन टेस्टिंग देन वी आर राइटिंग इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट देन बॉडी पार्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल इनिशियलाइजेशन, आफ्टर दैट कंडीशन टेस्टिंग, आफ्टर दैट बॉडी एग्जीक्यूशन, आफ्टर दैट इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट और अगेन कंडीशन। वी आर फॉलोइंग दैट पैटर्न और दैट सीक्वेंस फॉर एग्जीक्यूटिंग दैट लॉजिक्स। इन दैट केस इनिशियल वैल्यू ऑफ आई, सबसे पहले चांस किसको मिला, इनिशियलाइज़ में इनिशियलाइज़ ओनली 1 टाइम एग्जीक्यूट हो, लेकिन कंडीशन इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट और बॉडी पार्ट कितनी बार एग्जीक्यूट हो, एवरी टाइम्स। नेक्स्ट वन कंडीशन टेस्टिंग, व्हाट इज द कंडीशन हियर, कंडीशन इज आई लेस देन इक्वल्स टू 4। अगेन चेक दिस कंडीशन, वैल्यू ऑफ आई इज 1, देयरफॉर वी आर राइटिंग हियर आई 1 लेस देन इक्वल्स टू आई, कंडीशन इज ट्रू। कंडीशन ट्रू है देन बॉडी पार्ट एग्जीक्यूट करेंगे, बॉडी पार्ट के अकॉर्डिंग फर्स्ट टाइम माइनस 4 पॉइंट, इट बिकम्स इक्वलेंट टू आई के प्लेसेस पर रिप्लेस करें वैल्यू ऑफ आई, आई का वैल्यू 1 फाउंड, इसलिए इसके प्लेस पर रिप्लेस क्या हुआ 1। सिमिलरली स्टार के प्लेस पर भी लॉजिकली क्या रिप्लेस करेंगे, वैल्यू ऑफ फर्स्ट आर्गूमेंट विच इज 1, इट बिकम्स इक्वलेंट टू माइनस 4.1 एस के अकॉर्डिंग। ऑलरेडी इस टाइप के पैटर्न प्रीवियस एग्जांपल्स में डिस्प्ले करा चुके हैं, क्या डिस्प्ले हुआ इसके अकॉर्डिंग, 4 बिट्स में डिस्प्ले करेंगे ओनली फर्स्ट कैरेक्टर फ्रॉम गिवन स्ट्रिंग विच इज स्टार इन द फॉर्म ऑफ 4 बिट्स, देयरफॉर कर्सर विल बी अवेलेबल ऑन द 5th पोजिशन बट अकॉर्डिंग टू स्लैश एन कर्सर विल बी शिफ्टेड ऑन द नेक्स्ट लाइन बिगिनिंग पोजिशन ऑफ द नेक्स्ट लाइन। जनरली देखा जाए तो इस केस में बिट्स मैनेज करने की नीड ही नहीं, ओनली सिंपली पॉइंट स्टार सफिशियंट था इस केस में। नेक्स्ट वन अगेन वी आर यूजिंग नेक्स्ट टाइम आई प्लस प्लस, आई बिकम्स 2, अगेन आई प्लस प्लस के जस्ट बाद चांस किसको मिलेगा, कंडीशन टेस्टिंग, कंडीशन टेस्ट करें तो आई के प्लेस पर क्या रिप्लेस करेंगे 2 लेस देन इक्वल्स टू 4। फर्स्ट टाइम इस केस में आई का वैल्यू क्या पास हुआ था 1, नेक्स्ट टाइम क्या पास होगा आई का वैल्यू 2, इसका लॉजिकल मीनिंग क्या हुआ, इक्वलेंट टू परसेंट माइनस 4.2 एस स्लैश एन, देयरफॉर इस केस में नंबर ऑफ कैरेक्टर कितने रीड होंगे, बिगिनिंग 2 स्टार्स, देयरफॉर इट विल प्रिंट 2 टाइम स्टार्स। अगेन अकॉर्डिंग टू स्लैश एन कंसर्व विल बी सेंड ऑन द नेक्स्ट लाइन, आई में नेक्स्ट टाइम इंक्रीमेंट होगा तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी 3, अगेन कंडीशन ट्रू होगा 3 लेस देन इक्वल्स टू 4, कंडीशन ट्रू है तो नेक्स्ट टाइम इसका लॉजिकल मीनिंग क्या, इक्वल टू माइनस 4.3s स्लैश एन 3, इसलिए नेक्स्ट टाइम कितने स्टार प्रिंट होंगे, बिगिनिंग 3 स्टार्स। अगेन नेक्स्ट टाइम आई का वैल्यू क्या हो जाएगा 4, नेक्स्ट टाइम इसका मीनिंग क्या हुआ, इक्वलेंट टू माइनस 4.4s स्लैश एन, आई के प्लेस पर क्या रिप्लेस होगा 4, इसलिए आई का वैल्यू किसको रिप्लेस करें, स्टार को, आई का वैल्यू 4 है तो स्टार के प्लेस पर भी लॉजिकली क्या आएगा ऑल्सो 4। नेक्स्ट टाइम नंबर ऑफ स्टार्स कितने रीड होंगे, बिगिनिंग 4 स्टार्स लाइक दैट,
नेक्स्ट वन, नेक्स्ट टाइम आई में इंक्रीमेंट हो तो आई के लिए फाइव, फाइव के अकॉर्डिंग कंडीशन फॉल्स हो जाए, फाइव लेस देन इक्वल्स टू फोर, कंडीशन कम फॉल्स, देयरफॉर आउटसाइड लूप, फाइनल पैटर्न इज दैट वन।